बता नहीं सकती, इसलिए मैं वॉइस ओवर नहीं दे रही, इसलिए मैं ऐसे ही बता रही हूँ। तो काढ़ा वाड़ा पिया था। अब शाम दोपहर को जो बनाऊंगी छोले चावल बनाऊंगी। इसलिए आज ना वर्कआउट भी नहीं की, क्योंकि ना वर्कआउट के टाइम पे ब्रीदिंग बहुत चाहिए होती है, मतलब। और ना दिक्कत हो रही है, क्योंकि पता नहीं अजीब सी है, खराश क्या हो गया है, तो काफ़ी तबीयत खराब है। काढ़ा वाड़ा पिया मैंने, ऐसी है खांसी। देखो 1-2 दिन में थोड़ा फर्क पड़